यह सुंदर चिड़िया अपनी ड्रेस उतारकर तालाब में नहाती है। जब मजनू इसे देखता है तो इसे पहली नजर में प्यार हो जाता है। मजनू सुंदर चिड़िया का पीछा करते करते उसके शहर में पहुंचता तो मजनू देखता है कि यह मैडम अदाएं दिखाते हुए घर में जा रही थी। मजनू पीछे पीछे जाता है तो चिड़िया का सिक्योरिटी गार्ड मजनू खिड़की से देखता है तो इसे पता चलता है कि चिड़िया एक बार डांसर है। मजनू चिड़िया को आजाद करने जाता है और जाकर पिंजरा तोड़ता है। बाबू हमने खाना खाया। तो सभी इसका मजाक बनाते हैं। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। सिक्योरिटी गार्ड भी इसकी अच्छे से धुलाई करता है और मजनू उदास होकर रोने लगता है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ। तभी यह चिड़िया सब कुछ छोड़ छाड़ कर इसके घर में झाड़ू पोछा करने के लिए आ जाती है।